तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन के बारे में। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन टॉपिक फर्स्ट एमबीबीएस का एक बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट है और ये वाइवा में भी अक्सर पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हम ऑस्कल्टेशन से क्या समझते हैं। ऑस्कल्टेशन का मतलब होता है बॉडी साउंड्स को सुनना वाया स्टेथोस्कोप। अब हम ये देखते हैं कि हम ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन में ऐसा क्या स्पेशल है कि उसे ऑस्कल्टेशन के लिए यूज करते हैं। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन में ये चीज होती है कि वहां पे कोई भी बैक की मेजर मसल सिचुएटेड नहीं होती, तो उसकी वजह से साउंड को, जो भी साउंड आ रही होती है हमारे विसरल ऑर्गन से, उसको ऑब्स्ट्रक्शन कम से कम होता है, तो साउंड हम क्लियरली हियर कर पाते हैं स्टेथोस्कोप में, और कोई भी एबनॉर्मेलिटी या कोई भी दिक्कत होती है तो हम उसे डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन, तो इट इज अ स्मॉल ट्रायंगुलर इंटरवल सिचुएटेड इन द पोस्टीरियर लैटरल पार्ट ऑफ थोरेक्स। तो थोरेक्स की पोस्टीरियर लैटरल पार्ट में सिचुएटेड होता है ये, पोस्टीरियरली और लैटरली, है ना। तो अब पहले हम इसकी लोकेशन देख लेते हैं जिससे हमें अच्छे से इमेजिन हो पाएगा। तो ये रही हमारी ट्रेपेजियस, ये रही हमारी ट्रेपेजियस मसल, ये मैंने डायग्राम बीडीसी से लिया है। ये रही हमारी ट्रेपेजियस मसल, ये हो गई लैटिसमस डॉर्साई मसल, और ये हो गई स्कैपुला। तो इन तीनों के बीच में सिचुएटेड है यहाँ पे ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। स्कैपुला, ट्रेपेजियस, लैटिसमस डॉर्साई, ये रहा हमारा ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो पार्ट ऑफ बैक नॉट कवर्ड बाय बिग मसल्स। अब इसकी हम तीन चीजें पढ़ते हैं मेनली, इसकी बाउंड्रीज, इसकी फ्लोर और इसके क्लिनिकल एस्पेक्ट्स, राइट। तो बाउंड्रीज में इसकी तीन बाउंड्रीज होती हैं, कोई भी ट्रायंगल की तीन बाउंड्रीज ही होंगी, मीडियल बाउंड्री, लैटरल बाउंड्री और इंफीरियर बाउंड्री। यहाँ पे मैं एक रफ सा फिगर बना देता हूँ, ये आपको एग्जाम में ड्रॉ करके नहीं आना है, पर इससे आपको इमेजिन अच्छे से हो जाएगा, और एक बार आपने इमेजिन कर लिया तो फिर आपको चीजें याद करने में आसानी होगी। तो फिर ये रहा एक ट्रायंगल, इसमें इस तरफ सिचुएटेड होगी ट्रेपेजियस, इस तरफ होगी हमारी स्कैपुला बोन, और नीचे की तरफ होगी लैटिसमस डॉर्साई मसल। इन तीनों के बीच में होगा ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो मीडियल बाउंड्री फॉर्म कर रही है ट्रेपेजियस मसल, लैटरल बाउंड्री फॉर्म कर रही है स्कैपुला, और इंफीरियर बाउंड्री फॉर्म कर रही है लैटिसमस डॉर्साई। अब इसमें भी हमें ये देखना है कि इनके भी कौन से बॉर्डर, मतलब जैसे लैटिसमस डॉर्साई का कौन सा बॉर्डर इंफीरियर बाउंड्री फॉर्म कर रहा है, ट्रेपेजियस का कौन सा बॉर्डर मीडियल बाउंड्री फॉर्म कर रहा है, इस तरीके से। तो इसको याद करने की एक बहुत ही आसान ट्रिक है कि मीडियल बाउंड्री ऑफ ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल का उल्टा होगा लैटरल बॉर्डर, तो लैटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस। लैटरल का उल्टा होगा मीडियल, तो मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला। इंफीरियर बाउंड्री का उल्टा क्या होगा, अपर बॉर्डर, तो अपर बॉर्डर ऑफ लैटिसमस डॉर्साई। तो अपर बॉर्डर ऑफ लैटिसमस डॉर्साई, मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला और लैटरल बॉर्डर ऑफ ट्रेपेजियस, इसकी रेस्पेक्टिव बाउंड्रीज फॉर्म करेंगी। फ्लोर अब यहाँ इसके थ्रू पास करती हैं सिक्स्थ और सेवेंथ रिब। सिक्स्थ और सेवेंथ रिब पास करेंगी तो उनके बीच में क्या होगा, सिक्स्थ इंटरकोस्टल स्पेस। तो ये ट्रायंगल के कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, सिक्स्थ फ्लोर बनाता है सिक्स्थ इंटरकोस्टल स्पेस। एक तो सिक्स्थ इंटरकोस्टल स्पेस ने फ्लोर बनाई, सिक्स्थ सेवेंथ रिब इसके ट्रायंगल से गए, और इसमें सिचुएटेड होती है रोम्बॉइड मेजर मसल। ट्रायंगल में क्या, कौन सी फ्लोर क्या बनाती है इस ट्रायंगल का, रोम्बॉइड मेजर मसल। फिर इसकी क्लिनिकल सिग्निफिकेंस की बात कर लेते हैं। तो अगर आप ये शॉर्ट नोट में आए और आप क्लिनिकल सिग्निफिकेंस लिख के आए तो इससे क्या होगा, प्रोफेसर आपको ज्यादा नंबर देगा। तो रेस्पिरेटरी, पहली क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है इसके रेस्पिरेटरी साउंड, ठीक है। तो इसके जस्ट आगे की तरफ सिचुएटेड होता है लोअर लोब ऑफ लंग, क्या, एपेक्स ऑफ लोअर लोब ऑफ लंग, दोनों तरफ, है ना, राइट और लेफ्ट साइड। तो फिर एपेक्स ऑफ लोअर लोब ऑफ लंग सिचुएटेड होता है, तो हम इसको ऑस्कल्टेट करके क्लियरली हम जो भी लंग की साउंड है ना हमारी, वो सुन सकते हैं। तो लंग की साउंड सुन ली तो लंग की कोई एबनॉर्मेलिटी होगी वो डिटेक्ट कर लेंगे। और दूसरा कि लेफ्ट साइड में कार्डियक ओरिफिस सिचुएटेड होता है, तो कार्डियक स्टमक का वो पार्ट जिससे इजोफेगस ज्वाइन होती है ना, तो फिर ये ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल के डीप सिचुएटेड होता है। तो साउंड और सॉलिड लिक्विड ऑस्कल्टेटेड टू डिटेक्ट इजोफेजियल ट्यूमर। अब जनरली इसको यूज नहीं करते क्योंकि हमारे पास अब तो एक्सरे वगैरह टेक्निक्स हैं, तो इजोफेजियल ट्यूमर आसानी से डिटेक्ट हो सकते हैं। पर मतलब एक्सरे वगैरह डिस्कवर हुई थी 1895 में विलियम रॉन्टगन ने की थी, उससे पहले इसी तरह से हम इजोफेजियल ट्यूमर का टेस्ट करते थे। तो ये रहा हमारा डायग्राम, ट्रेपेजियस मसल, लैटिसमस डॉर्साई और स्कैपुला, और ये रहा ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल। तो आई होप ऑस्कल्टेशन ट्रायंगल आपको समझ आया होगा। आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। थैंक यू।